नमस्कार दोस्तों जी। आज हम बात करते हैं कि बिजली कैसे गिरती है। जब बारिश होती है तो आसमान से ज़ोर से कड़कने की आवाज़ आती है। बहुत बार आपने बादलों को इकट्ठा हुआ एक साथ देखा होगा। जब इकट्ठा होते हैं तो बारिश होती है। इसके इकट्ठे होने का क्या राज है? जब ये इकट्ठे होते तो बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी गिरती है। ये पानी साफ़ नहीं होता है। तो अब हम बात करते हैं कि बिजली कैसे बनती है बादलों के बीच। बादलों में नमी बनने के कारण बादलों को आपस में टकराने से उनके बीच में घर्षण होती है। उनमें नमी बनने वालों दो छोटे छोटे कणों से बने दो प्लस और माइनस के कण होते हैं। जब बादल आपस में टकराते हैं तो इनके बीच में घर्षण होता है। इसी घर्षण के कारण बिजली गिरती है। उस कड़कने की आवाज़ से बिजली गिरती है। अब हम बात करते हैं कि सुनामी कैसे आती है, क्यों आती है और कितना खतरनाक हो सकता है। सुनामी क्या है? सुनामी कैसे आती है? सुनामी कई हज़ारों मीटर चौड़ी होती है। ये बहुत ही ज़्यादा घातक है। सुनामी बहुत तेज़ और खुले में आता है, जैसे बंदरगाह मतलब जहाज़ों के ठहरने की जगह। दुनिया में कई बड़े और छोटे बंदरगाह होंगे। सुनामी के लहरों का निचला हिस्से की दूरी हज़ारों मीटर होती है, हज़ारों मीटर तक होती है। जब ये समुद्र के किनारे पर पहुंचती है, इसका निचला हिस्सा ज़मीन को छूने लगती है। उसके बाद इसकी गति तेज़ हो जाती है और ऊंचाई बढ़ जाती है। जब ये लहरें तेज़ होकर एक भयानक सुनामी का रूप ले लेते हैं और सभी तरफ तबाही कर देती है। इसकी रफ्तार 400 किलोमीटर से भी ज़्यादा तेज़ होती है। ये सुनामी की लहरें धीरे 180 से 200 मीटर तक लंबी हो सकती है। इसका सबसे असरदार कारण है भूकंप। भूकंप आने के कारण ये सुनामी की लहरें घातक हो जाती है। कभी कभी समुद्र में हलचल होने के कारण भी सुनामी आता है। सुनामी आने के बहुत सारे कारण हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण है भूकंप। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि सुनामी की लहरें सूर्य और ग्रहों की ग्रेविटी से होती है। सुनामी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। हमने ये तो बता दिया कि सुनामी कैसे आती है। अब हम बात करते हैं ये कितनी खतरनाक हो सकती है। सुनामी कई हद तक जानलेवा हो सकती है और जान लेने की आशंका हो सकती है। जब ये किनारे तक आ जाती है तो इससे जान जाने का खतरा हो सकता है। दोस्तों मैं यही कहूँगा, आप ऐसे एरिया से दूर ही रहें। धन्यवाद। सब्सक्राइब करते रहिए हमारे चैनल को।